एक औरत जिसे कोई भी मिलता है उसके बाद में वो मर जाता है, और मरता भी ऐसे है कि उसके हार्ट में एक भी बूंद खून नहीं रहता। सीरीज ऐसी है कि आपको डर लगेगा, लेकिन साथ में सस्पेंस पूरा भर के है। एक फैमिली जो मुंबई से गोवा शिफ्ट होती है अपनी हवेली पर, जो हवेली उनके पूर्वजों की है। हवेली में है एक टाइपराइटर, और टाइपराइटर के अंदर है भूत जो कभी मरता नहीं। वो आत्मा की कहानी जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। वेब सीरीज का नाम है टाइपराइटर। ये आपको नेटफ्लिक्स पर मिल जाएंगी, तो जाओ देखो, मजे करो। बाय बाय।